जय हिंद दोस्तों, आप सभी का नए वीडियो में स्वागत है। किसी भी गाड़ी में जब ये बेल्ट से चिक चिक का साउंड आने लगता है तो गाड़ी ड्राइव करने का पूरा मजा चला जाता है। और इंजन गर्म होने के बाद अगर ये साउंड कम हो जाता है या फिर चला जाता है तो इसको सॉल्व करने का तरीका बताने वाला हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं अभी इंजन ऑन है और बेल्ट में काफी ज्यादा डिफ्लेक्शन हो रहा है और इसलिए भी बेल्ट से नॉइज आ रहा है। तो आपको बेल्ट का एडजस्टर पुली को सेट करना होगा और ये सेटिंग इंजन स्टार्ट करके करना है। तो एडजस्टर पुली को टाइट करना है धीरे धीरे और जब साउंड चला जाए तब आपको 2 से 3 थ्रेड और टाइट कर देना है। और आप देख सकते हैं साउंड पूरा चला गया है और बेल्ट भी पूरा स्मूथ चल रहा है। अगर बेल्ट एडजस्ट करने से भी साउंड नहीं जाता है तो किसी पुल्ली में प्रॉब्लम है। पुल्ली सर्विस का वीडियो फर्स्ट कमेंट में है, आप चेकआउट कर सकते हैं। और आपको सारे बेल्ट का एडजस्टमेंट करना है। एसी के कंप्रेसर बेल्ट से भी साउंड आता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे नए वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।